सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। मुझे बहुत खुशी है कि इस इश्यू को टच करके बामला जी ने वो टॉपिक छेड़ा है जिसको छेड़ने से मैं ये कह सकता हूं कि ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। वी ऑल नीड अ गुड एनवायरनमेंट। अच्छा खाना, अच्छा रहना, अच्छा पीना कोई मतलब नहीं है अगर एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है। तो मैं बामला जी की फाउंडेशन को, बामला फाउंडेशन को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं कि इतने जोश से, इतनी लगन से, इतने प्यार से ये काम उन्होंने हाथ में लिया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जरूर कामयाब होंगे। जय महाराष्ट्र। स्टेज पे आते हैं, माइक पकड़ लेते हैं और बोलते रहते हैं, चिपक जाते हैं माइक के साथ, बोलते रहते हैं, बोलते रहते हैं। नतीजा ये होता है कि बोलने वाला बोलता रहता है। आए थे पेड़ काटने कुछ लोग आए थे मेरे गांव में, पेड़ काटने कुछ लोग आए थे मेरे गांव में, धूप बहुत तेज है कहकर बैठ गए उसी के छांव में। समझ गया ना। पेड़ काटने कुछ लोग आए थे मेरे गांव में, धूप बहुत तेज है बोल के बैठ गए उसी के छांव में। तो अपने बच्चे लोग के लिए संभालो झाड़पान, नहीं तो जल के मरेंगे, सड़ के मरेंगे। अपने अपने को अपना नहीं, अपने बच्चों के बच्चों का सोचना पड़ेगा। समझा, ये करते रहता है भाई, ये मेरे हाथ में दिया हुआ है, इसका मतलब आज से नहीं बहुत दिन से चल रहा है। और ये सब बच्चे लोग के बर्थडे पे लगाओ। हाँ भाई, बर्थडे पे लगाओ, अपने माँ के बर्थडे पे लगाओ, अपने बच्चों के बर्थडे पे लगाओ, बाकी गेम खेल लो मगर इसको भूलो मत। समझ लो भाई। ऑल द बेस्ट, ऑल माय लव टू यू एंड द फाउंडेशन, गुड लक। Gentlemen, it's just wonderful to see you know, this part of Bandra so full of people. ये stretch है जो Carter Road का promenade, यहाँ पे दिन में कम से कम एक बार या तो सुबह 7:30 बजे या शाम को 7:30 बजे मैं भागती हूँ। और आज बहुत अच्छा लग रहा है that I always look and see that this is wonderful what's going on. As far as the environment is concerned, we will be giving a lot of messages today. I mean, thanks to Asif Bamlaji, who's put up such a fabulous event. Good evening, everyone. It's so wonderful to see everyone out here in such large numbers to support such a good cause, which is saving our environment. I would like to thank Asif Ji and the Bamla Foundation to giving me this opportunity to come here and hear these inspiring stories on the stage of what a wonderful job I think all the citizens are doing and everyone our city is doing for us. I just like to say a little small thing, not take up much of your time, that I'm a Bandraite and I love really busy in our lives, but small little things like going back and planting this tree, saving water, you know, putting the wet and dry garbage separate, just small things we should contribute to make our city and our environment a better place. Thank you so much. Have a lovely evening. थैंक यू करिश्मा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप यहाँ पर आई। थैंक यू लेडीज मिस्टर भामला फॉर परसुइंग सच अ ग्रेट एंडेवर एंड इट्स वेरी हार्ड फॉर अस इन आवर बिजी स्केड्यूल। सचिन बाबू मे बी थिंक अबाउट द एनवायरनमेंट एंड कम फॉर दीज काइंड ऑफ इवेंट्स एवरी डे, बट इन आवर ओन लाइव्स, इन आवर ओन स्मॉल वे, आई थिंक वी शुड डेफिनेटली कनेक्ट विद नेचर। दैट्स द थीम दिस ईयर एंड आई थिंक इट स्टार्ट्स एट होम। सो आई एम ट्राइंग टू इनकल्केट दीज वैल्यूज इन माई 1-year-old फ्रॉम नाउ ऑन। It can start with the usage of plastic. The least we use plastic, the better it is for the environment. So that's what I apply where his toys are concerned. We try and recycle as much as possible. And of course, I think animals also are part of the environment. And in cities like Mumbai, there's almost like a stray dog epidemic. So I think the little that we can do from our side is try to sterilize as many stray dogs as possible. They also constitute the environment. They also add to garbage, add to a lot of it's like it can become a menace, but rather than, you know, cruelly kill them, I think we should sterilize them so we have as fewer stray dogs in the future and the environment is cleaner, and that will also add in its own way. Nobody talks about animals, I don't know why, but that's it. I think let's just educate our children, the future generation, to be as knowledgeable and as particular about the environment as much as possible.
save water, save electricity, use as little plastic as possible, and just use your common sense, and the environment will come first. Yeah. There we are. Okay, let me tell you something. When I was young, I used to think that these mangroves were actually mango trees. I'm a joking. But when I grew up, I realized how important these mangroves are for an environment, for Bandra, how it protects our coastline, and how lucky and blessed we are that we live out here. I think Bandra is the most beautiful suburb of India. So let's give it a big round for Bandra! This Mr. Afroz cleaning all these beaches. I think we should also take an initiative, clean our seaside, clean all our streets, and plant lots of trees, and let's all be happy. Thank you. Thank you so much. बात देना चाहता हूँ क्योंकि जो initiative उन्होंने लिया है बहुत अच्छा initiative है. बांद्रा को नहीं बल्कि पूरे बॉम्बे को पूरे हिंदुस्तान को ग्रीन करने का. मैं तो ये मानता हूँ कि मुंबई में सबसे ज़्यादा ग्रीन अभी तक मेरे ख्याल से बांद्रा ही है. एंड आई एम प्राउड ऑफ दैट क्योंकि मैंने बचपन से जो चीज़ यहाँ देखी है वो आज भी बरकरार है और इनफैक्ट और बेटर हो रहा है. एंड आई थिंक दैट दिस शुड कंटिन्यू एंड वी आर ऑल फॉर दिस कॉज. एंड मैं आप लोग सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप ये कॉज को सीरियसली लें. जैसे कि जैकी दादा ने कहा कि बर्थडे हो, एनिवर्सरी हो या कुछ भी हो, एक पौधा आप जरूर लगाएं और ग्रीन करें हमारे सिटी को, हिंदुस्तान को. सो दिस विल बी वंडरफुल फॉर एवरीवन. थैंक यू सो मच फॉर दिस ऑनर. इनफैक्ट थैंक यू सो मच अरबाज भाई, थैंक यू सो मच आसिफ भाई, एंड इट्स अ प्लेजर बीइंग हियर. और हम सब यूथ की आवाज़ बहुत ही खतरनाक होती है. लोग कहते हैं यूथ जो है वो ओपिनियन लीडर्स है कल के, लेकिन मुझे लगता है कि यूथ जो है वो आज के ओपिनियन लीडर्स हैं. आई थिंक हैप्पीनेस फॉर टुमारो इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द विजडम ऑफ टुडे. जितना हम आज अपने एनवायरनमेंट का ख्याल रखेंगे उतना कल हमें फ़ायदा होगा. और जैसे मैंने बोला था, हाँ स्क्रिप्ट की बात कर रहा हूँ मैं, हाय कुब्रा, स्क्रिप्ट की बात कर रहा हूँ कि हमें जो स्क्रिप्ट मिलती हैं एक्टर्स को, हम हार्ड कॉपी लेते हैं, बहुत पेपर वेस्ट होता है. हमें अपने आईपैड या टैबलेट से, अपने स्मार्टफोन से पढ़ लेना चाहिए, ऐसे काफ़ी पेपर बचेगा. क्यों अरबाज भाई, सो थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर. थैंक यू सर, एंड इट्स अ प्लेजर बीइंग हियर. थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा लग रहा है कि ऐसे इनिशिएटिव पे जो आसिफ भामला जी ने आज ही नहीं, मेरे ख्याल से हर साल करते हैं. एनवायरनमेंट डे है आज, इंटरनेशनल एनवायरनमेंट डे है. और मैं आप सबको बोलना चाहूंगी, आपने शाम से यहाँ अलग अलग कार्यक्रम देखे होंगे और बहुत बहुत कुछ सीखने को मिला. यहाँ पे कोई भाषण देने नहीं आया है, लेकिन आपके सूझबूझ, या जैसे उन्होंने कहा, थोड़ी अगर दिमाग की बत्ती जले तो हम ही है इस धरती के, हम ही है जो इस धरती को, धरती का ख्याल रख सकते हैं जो हमें दी गई है. जो जो प्रकृति ने आज हमें दिया है उस उपहार को हमें संवारना है, सुधारना है, अपने आप को सुधारना है और आगे की पीढ़ियों के लिए एक बहुत ही खुशहाल जिंदगी और जीवन हम ही समर्पित कर सकते हैं. तो आज से ही छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन अपनी जिंदगी में थोड़ा बर्ताव लाएं तो इस धरती के लिए, हम सब के लिए बहुत ही अच्छा होगा. धन्यवाद.